नन्हा पप्पी और बहादुर बली दोस्ती की अनोखी कहानी। एक पुरसुकून से गांव के किनारे एक पुराना सा घर था, जिसके सहन में एक नन्हा सा भूरा पप्पी रहता था। इसका नाम था टूपो। टूपो बहुत मासूम और शरारती था। वो हर वक्त दम हिलाता, तितलियों के पीछे भागता और अपने मालिक के कदमों में खेलता रहता। इसी घर की छत पर एक सफेद और सुरमई धारियों वाली बली रहती थी, जिसका नाम था मियानो। मियानो खामोश तब और थोड़ी मगरूर थी। उसे सुकून पसंद था और वो ज्यादा बातचीत नहीं करती थी। टूपो अक्सर मियानो को देखकर खुशी से भौंकता। अरे बली बहन, नीचे आओ ना, खेलते हैं। मगर मियानो नाक सुकूर कर कहती, मैं तुम जैसे शोर मचाने वालों के साथ नहीं खेलती। टूपो को ये बात बुरी तो लगती, मगर वो हिम्मत नहीं हारता था। एक दिन तेज बारिश शुरू हो गई। आसमान पर गहरे बादल छा गए। बिजली चमक रही थी। टूपो डर कर सहन के कोने में जा बैठा। वो पहली बार इतनी जोरदार बारिश देख रहा था। इसकी आंखों में खौफ था। छत पर बैठी मियानो ने यह मंजर देखा। वो खुद भी बारिश से बचने के लिए खुश्क जगह तलाश कर रही थी। अचानक तेज हुआ के झोंके से वो फिसल गई और छत के किनारे पर लटक गई। मियानो, टूपो ने जोर से भौंकते हुए देखा। मियानो खौफ से चीखी, बचाओ। टूपो ने बगैर सोचे समझे दौड़ लगाई। वो दीवार के पास खड़ा होकर जोर जोर से भौंकने लगा ताकि घर वाले बाहर आएं। इसकी आवाज सुनकर मालिक दौड़ता हुआ आया और उसने मियानो को गिरने से बचा लिया। मियानो जमीन पर आई तो कांप रही थी। इसने टूपो की तरफ देखा। तुमने मेरी मदद की, टूपो ने दम हिलाते हुए कहा। दोस्त एक दूसरे की मदद करते हैं ना। ये लफ्ज दोस्त मियानो के दिल में उतर गया। अगले दिन बारिश रुक चुकी थी। सूरज निकल आया था। टूपो हस्न मामूल सहन में खेल रहा था, मगर इस बार मियानो खुद नीचे आए। टूपो, इसने आहिस्ता से कहा। टूपो हैरान होकर बोला, जी बली बहन, अगर तुम चाहो तो हम थोड़ी देर खेल सकते हैं। टूपो की खुशी का कोई ठिकाना ना रहा। वो उछलने लगा। सच? चलो फिर। दोनों ने गेंद के साथ खेलना शुरू किया। शुरू में मियानो थोड़ी मोहतात थी, मगर आहिस्ता आहिस्ता वो भी खुश होने लगी। टूपो ने पहली बार देखा कि मियानो भी हंस सकती है। वक्त गुजरता गया और उनकी दोस्ती मजबूत होती गई। अब वो साथ खाना खाते, साथ खेलते और शाम। मगर गांव के दूसरे जानवरों को ये दोस्ती अजीब लगती थी। एक दिन एक मोटा सा कुत्ता, जिसका नाम शेरू था, सहन के बाहर आकर बोला, अरे टूपो, तुम बली के साथ क्यों खेलते हो? वो तो हमारी दुश्मन होती है। टूपो ने संजीदगी से जवाब दिया, वो दुश्मन नहीं, मेरी दोस्त है। मियानो ने भी हिम्मत करके कहा, दोस्ती दिल से होती है, नस्ल से नहीं। शेरू हंस कर चला गया, मगर टूपो और मियानो को कोई फर्क न पड़ा। एक शाम अचानक घर के बाहर शोर मचा। एक आवारा कुत्ता सहन में घुस आया था। वो गुस्से में था और मियानो को देखकर इसकी तरफ बढ़ा। मियानो खौफ से पीछे हटने लगी। टूपो फौरन इसके सामने खड़ा हो गया। मियानो को हाथ न लगाना। आवारा कुत्ता अगरा कर बोला, हिट जाओ वरना तुम्हें भी नहीं छोड़ूंगा। टूपो का दिल जोर जोर से धड़क रहा था, मगर उसने हिम्मत नहीं हारी। वो जोर से भौंका ताकि घर वाले बाहर आ जाएं। मियानो ने देखा कि टूपो खतरे में है। इसने भी हिम्मत की और दीवार पर चढ़कर ऊंची आवाज में मियाऊं करने लगी। इनकी आवाज सुनकर मालिक दौड़ता हुआ आया और आवारा कुत्ते को भगा दिया। खतरा टल गया। मियानो की आंखों में आंसू थे। तुमने फिर मेरी हिफाजत की। टूपो मुस्कुराया, क्योंकि तुम मेरी सबसे अच्छी दोस्त हो। इस दिन के बाद गांव के सब जानवरों को समझ आ गया कि उनकी दोस्ती सच्ची है। मौसम बदलते गए, कभी सर्दी, कभी गर्मी, मगर टूपो और मियानो हमेशा साथ रहे।
एक सर्द रात मियानो बीमार हो गई। वो कांप रही थी और कुछ खा नहीं रही थी। टूपो सारी रात इसके पास बैठा रहा। वो बार बार मौलिक को बुलाता रहा ताकि मियानो को डॉक्टर के पास ले जाया जाए। चंद दिनों बाद मियानो ठीक हो गई। उसने कमजोर आवाज में कहा, अगर तुम न होते तो शायद मैं। टूपो ने फौरन बात काट दी। चुप। दोस्त हमेशा साथ होते हैं, अच्छे वक्त में भी और मुश्किल में भी। मियानो ने मुस्कुरा कर कहा, मैं खुश हूं कि मैंने तुम्हें अपना दोस्त माना। साल गुजर गए। टूपो अब पहले जैसा नन्हा नहीं रहा था और मियानो भी समझदार हो गई थी, मगर उनकी दोस्ती वैसी ही थी। एक शाम वो दोनों सहन में बैठे सूरज को गुरूब होते देख रहे थे। टूपो ने आहिस्ता से कहा, मियानो, अगर कभी हम अलग हो गए तो? मियानो ने नर्म लहजे में जवाब दिया, सच्ची दोस्ती कभी अलग नहीं होती, वो दिल में रहती है। टूपो ने दम हिलाई, फिर तो हम हमेशा साथ रहेंगे। हुआ में हल्की सी खुनकी थी। आसमान नारंगी रंग में ढल रहा था। गांव के लोग अक्सर कहते थे कि उन्होंने कभी कुत्ते और बलि की ऐसी दोस्ती नहीं देखी, मगर टूपो और मियानो जानते थे कि दोस्ती किसी उसूल की मोहताज नहीं होती, ना शक्ल की, ना आदतों की, ना फर्क की। दोस्ती सिर्फ दिलों को जोड़ती है। और इस पुराने घर के सहन में आज भी अगर कोई जाए तो उसे ऐसा लगेगा जैसे हल्की सी भौंक और नर्म सी मियाँ हुआ में गूंज रही हो, याद दिलाती हुई कि सच्ची दोस्ती हर फर्क को मिटा देती है।